पलमेट कफ लिक्विड खुसूसी तौर पर तैयार करदा खांसी का शरबत शहद के जायके और ट्रिपल एक्शन रिलीफ के साथ। खांसी से निजात सिर्फ एक बोतल दूर। डिस्क्रिप्शन: पलमेट मुनफरिद और मुफीद जड़ी बूटियों के अर्क से बनाया गया है। ये कुदरती पौधों पर मबनी अज्जा पर मुश्तमिल है, जिसमें शामिल हैं आइवी लीफ, ग्लाइसराइजा ग्लैब्रा, मेंथोल और अमोनियम क्लोराइड। ये खांसी को दूर करने में मदद करता है, गले को सुकून देता है, बलगम को खारिज करता है, सेहतमंद सांस और ब्रोंकियल फंक्शंस को फ़रोग देने में मदद करता है। इंग्रेडिएंट्स: आइवी लीफ एक्सट्रैक्ट। आइवी लीफ की जड़ी बूटी ब्रोंकियल सिस्टम में जमे बलगम को तोड़ती है, सांस की नाली के साथ सूजिश और भीड़ को दूर करती है। ग्लाइसराइजा ग्लैब्रा। ग्लाइसराइजा ग्लैब्रा एक एंटीटूसिव और एक्सपेक्टोरेंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। मेंथोल। मेंथोल जल्द को ठंडा और फिर गर्म महसूस करने में मदद करता है। अमोनियम क्लोराइड। अमोनियम क्लोराइड को फेफड़ों में मौजूद जमे बलगम को तोड़ने के लिए एक एक्सपेक्टोरेंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इंडिकेशंस: पलमेट सिरप खांसी को दूर करता है, सांस लेने को बेहतर बनाता है, गले पर सुकून बख्श असर करता है, बलगम को माए और दूर करता है, सांस के अफ़ाल को बेहतर बनाता है, सूजिश को कम करता है, बड़ों और बच्चों के लिए खांसी का बेहतरीन इलाज है, सेहत को बरकरार रखने में मदद करता है। The product presentation of Pulmet Cough Liquid contains composition, dosage and storage. We care about your health. Farmigo Private Limited. For online orders, visit us at farmigo.com.pk and follow us on social platforms.